हेलो दोस्तों। आज हम एक ऐसे विषय पर बात करने वाले हैं जो करते तो सब हैं, पर शायद ही इस सवाल का जवाब किसी को पता हो, और वो है हमारा फार्ट आवाज क्यों करता है। यह सवाल फनी तो है ही, साथ में साइंटिफिक भी। तो चलिए इस मजेदार सफर की शुरुआत करते हैं और जानते हैं हमारे फार्ट आवाज क्यों करता है। फार्ट करने से अलग अलग तरह की आवाजें पैदा होती हैं। कई बार तो फार्ट की आवाज एक धमाके की तरह होती है, और कई बार तो इतनी शांत कि जैसे हम अपनी क्रश के पास बैठे हों। फार्ट की आवाज डिपेंड करती है हमारे अंदर इंटेस्टाइन और एनस मसल्स में कितनी मात्रा में ये गैस इकट्ठी हुई है। फार्ट की आवाज सबसे ज्यादा डिपेंड करती है गैस की मात्रा पर और कितनी तेजी से बाहर निकलने पर। गैस की बाहर निकलने की स्पीड डिपेंड करती है स्फिंक्टर मसल्स पर, जिसे मैं आसान शब्दों में कहूँ तो मसल्स पेशाब करने में और पोप करने में हमारी मदद करती हैं। यह जब गैस बाहर निकलती है तो वाइब्रेशंस पैदा करती है। ये वाइब्रेशन सभी मिलकर एक नेचुरल आवाज पैदा करती है, जिसे हमें फार्ट की आवाज सुनाई पड़ती है। फार्ट करना हमारे लिए तोहफा भी है और आशीर्वाद भी, क्योंकि यह एक नेचुरल फिनोमिना है और फार्ट को रोकने से हमारे अंदर जबरदस्त स्टमक पेन भी हो सकता है और हेल्थ रिलेटेड प्रॉब्लम्स भी बढ़ जाती हैं, जैसे कि एनली एक्टिवेटेड और रेक्टल रिवर्बरेशन। फार्ट करने से हमारे अंदर वेस्ट गैस बाहर निकल जाती है, जिसके कारण हमारा डाइजेस्टिव सिस्टम अच्छे से काम करता है। इसलिए फार्ट लाउडली और अच्छे से करें, बिना किसी शर्म और बिना किसी डर से, क्योंकि इसे तो सब लोग करते हैं और ये नेचुरल फिनोमिना है। अगर आप इस बात से सहमत हैं तो वीडियो को लाइक करें और कमेंट सेक्शन में अपने विचार पेश करें, और नई वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए।